students, come on, we'll resume our problems on portfolio management, unit number 4. Previous session, we have completed 15 problems. We have just started 16th one. Now we are going to resume that class of 16th problem. Now see the problem number 16. From the following information, calculate the expected rate of return of a portfolio. So we have to find out the what is the expected rate of return on the portfolio. Risk-free rate RF is given as 8%. You can see here RF 8%. Expected return on market portfolio 18%. RM 18%. Standard deviation of an asset. So sigma A is equal to 2.8. And standard deviation of market. Market standard deviation 2.3. Correlation coefficient of portfolio with beta is 0.8. And we have to find out the expected rate of return. See here, with the help of this information, previous session I told you, whenever we are given three variables, we can apply CAPM model. The three variables are risk-free rate, market rate of return, and beta. Risk-free rate, market rate of return, and beta. If these three things are there, we can apply CAPM to find out the expected rate of return. So here we are given risk-free rate, we are given market rate of return, but we are not given the beta value. So if we calculate beta, easily we can find out expected rate of return. So the beta can be calculated by the following formula. Previous problems we have applied this formula. Agar problem is standard deviation of asset, standard deviation of market, or correlation coefficient. ये तीन चीजें अगर दे दिया तो हम मालूम कर सकते हैं बीटा बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला. बीटा ऑफ ए इज इक्वल टू स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ ए इनटू स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ मार्केट इनटू कोरिलेशन बिटवीन एसेट एंड मार्केट. एसेट एंड मार्केट डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ मार्केट स्क्वायर. स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ मार्केट स्क्वायर. नाउ वी हैव ऑल द वेरिएबल्स. स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ द एसेट इज 2.8. स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ मार्केट इज 2.3 and correlation coefficient is 0.8. then market standard deviation is 2.3 square. So if we substitute the values, multiply all these, numerator will get 5.152, denominator 2.3 square 5.29, so 0.97 beta value we got. Now we got the beta value. All the three variables we have, RF we have, RM we have, and beta. Now we can substitute to find out the CAPM return. Expected rate of return as per CAPM, RI is equal to RF plus beta I into RM minus RF. I ka matlab any security value or portfolio. RP also you can take. Return of portfolio. To alphabet kuch bhi use kariye aap. I, J, K, P, Q, R kuch bhi use kariye. Matlab ye return on I security is risk free rate plus beta of security I into RM minus RF. In R problem RF is 8%, here it is given. Beta just now we have calculated 0.97. Market return, it is given 18% and risk-free rate 8%. So 8 plus 0.97, 18 minus 8 is 10. So 8 plus 0.97 into 10, 9.7. So RI is equal to 17.7. Expected rate of return is 17.7%. So this is the end of problem number 16. Now we'll start problem number 17. Dekhiye. XYZ is a consultancy managing a fund consisting of 5 stocks. तो एक portfolio है और वो portfolio में 5 stocks है. The risk-free rate 8% and the expected market rate of return is 15%. Again, the risk-free rate or market return दे दिया तो खाली beta अगर मालूम कर लिए तो हम मालूम कर ले सकते expected rate of return of the portfolio. Using the information in the following table, you are required to find out the portfolio expected return. तो स्टॉक्स आर टी आर ए एल वी सी के एन सी एच, ये डिफरेंट स्टॉक्स है, स्टॉक के नेम्स है. मार्केट वैल्यू इज गिवन 1,65,000 फॉर टी आर, 4,80,000 फॉर ए एल, 3,25,000 वी सी, 2,10,000 के एन एंड सी एच 5,00,000. दीज आर द मार्केट वैल्यू ऑफ स्टॉक्स. बीटा वैल्यूज आर गिवन इंडिविजुअली 0.68, 1.41, 1.12, 1.18, 1.26. So with the help of this information, we have to find out what is the beta, what is the expected return of the portfolio. So ye pure portfolio mein 5 stocks hai aur 5 stock ka market value aur beta de diya.
राइट। तो इंडिविजुअल बीटा दे दिया, हमको इंडिविजुअल बीटा नहीं चाहिए, हमको पूरे पोर्टफोलियो का वेटेड बीटा चाहिए, वेटेड एवरेज बीटा ऑफ द कंप्लीट पोर्टफोलियो, राइट। तो हमारा एसेट एक सिक्योरिटी नहीं है, हमारा एसेट एक पोर्टफोलियो है, और वो पोर्टफोलियो के अंदर पांच स्टॉक्स है, तो पांच स्टॉक्स का एवरेज बीटा मालूम करेंगे, वो भी वेटेड एवरेज, नॉट सिंपल एवरेज, राइट। तो दिस इज द सॉल्यूशन, कैलकुलेशन ऑफ पोर्टफोलियो बीटा। स्टॉक्स आई हैव टेकन मार्केट वैल्यू, जैसा प्रॉब्लम में दिया वैसे ले लिए, द टोटल ऑफ द मार्केट वैल्यू 16,80,000। नाउ बीटा वैल्यूज जैसा प्रॉब्लम में दिया सेम कॉपी कर लिए। नाउ वेट, अब इंडिविजुअली एक एक स्टॉक का वेट कितना है, तो वेट कैसा मालूम करेंगे, सी एल, वॉट इज द वेट ऑफ टी आर, 1,65,000। पूरे पोर्टफोलियो में 1,65,000 रुपए का वर्थ है, कौन सा, टी आर, मार्केट वैल्यू ऑफ स्टॉक, जबकि टोटल मार्केट वैल्यू 16,80,000। पूरे पोर्टफोलियो का टोटल मार्केट वैल्यू 16,80,000 is equal to 1,65,000 divided by 16,80,000, you will get 0.0982. उसी तरह second AL, AL का investment market value of the stock is 4,80,000 divided by total market value of all the stocks is 16,80,000 is equal to 0.2857. राइट, इन दिस वे वी हैव टू कैलकुलेट द वेट ऑफ ऑल द सिक्योरिटीज। तो इंडिविजुअली जो मार्केट वैल्यू है उसको न्यूमरेटर में लेंगे और डिनोमिनेटर में टोटल मार्केट वैल्यू। तो 1,65,000 डिवाइड बाय 16,80,000 यू गेट दिस, 4,80,000 डिवाइड बाय 16,80,000, 3,25,000 डिवाइड बाय 16,80,000, लाइक दिस वेट्स। नाउ बी इनटू वेट, बीटा इनटू वेट, वेटेड बीटा, इसको कहते हैं वेटेड बीटा। तो मल्टीप्लाई कर लेंगे बीटा इनटू वेट, ये दोनों कॉलम्स को मल्टीप्लाई कर लो, 0.68 इनटू 0.0982, 0.0688, 1.41 इनटू 0.2857, दिस वन 1.12 इनटू 0.1935, टेक द टोटल। तो पोर्टफोलियो बीटा, इज इक्वल टू 1.2147। पूरे पोर्टफोलियो का कंबाइंड बीटा, एवरेज बीटा इज 1.2147। नाउ अल्टीमेटली वी आर रिक्वायर्ड टू फाइंड आउट द एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ द पोर्टफोलियो, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन पोर्टफोलियो एज पर सीएपीएम। तो आरपी इज इक्वल टू आरएफ प्लस बीटा पी इनटू आरएम माइनस आरएफ, तो 8 प्लस बीटा 1.2147। मार्केट रिटर्न प्रॉब्लम में दे दिया 15%, 15 माइनस 8, तो 8 प्लस, मल्टीप्लाई दिस 15 माइनस 8 इज 7, multiply with 7 you'll get 16.5029. so expected rate of return on portfolio is 16.5. this is the complete solution of problem number 17. Come on, now we'll move on to the next problem, that is 18th problem. Problem number 18. The ABC financial consultant measures the portfolio which consists of 5 stocks with the following market values and beta. It is exactly similar to the previous problem. Following market values and beta, stock Zee Film, Maruti Udyog, Dabur Limited, CRM, Reliance. सब प्रीवियस प्रॉब्लम में जब स्टॉक पांच स्टॉक थे, यहां पर नेम्स दे दिया कंपनीज के, मार्केट वैल्यू 1,50,075, 125, 150, टोटल मार्केट वैल्यू 5,00,000, बीटा इंडिविजुअली गिवन, वेट्स आर गिवन। देखिए प्रीवियस प्रॉब्लम में वी हैव कैलकुलेटेड द वेट, बट इन दिस प्रॉब्लम वेट्स आर ऑलरेडी गिवन, तो आपको एक काम बच गया है, वेट कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, सिंपली यू हैव टू मल्टीप्लाई बीटा विथ वेट। एक कॉलम, सेम कॉलम्स ले लेंगे, एक कॉलम एक्स्ट्रा कर देंगे बीटा इनटू वेट, बीडब्ल्यू, मल्टीप्लाई कर लेंगे 1.10 इनटू 0.20, 1.20 इनटू 0.10, 0.75 इनटू 1.15,
ये पूरे मल्टीप्लाई करके टोटल ले लो, यू विल गेट पोर्टफोलियो बीटा. क्या आएगा आपको? पोर्टफोलियो बीटा. इफ द रिस्क फ्री रेट RF इज 7%, मार्केट रेट ऑफ रिटर्न इज 14%. RF RM दे दिया, व्हाट इज द पोर्टफोलियो एक्सपेक्टेड रिटर्न? एग्जैक्टली सेम प्रॉब्लम. एक और इजी है प्रॉब्लम ये, क्योंकि वेट प्रीवियस प्रॉब्लम में हम कैलकुलेट करें, यहां पर कैलकुलेट करके दे दिया हमने. आपको सिर्फ दोनों को मल्टीप्लाई करना है, बीटा इंटू वेट BW, टोटल ऑफ BW इज द पोर्टफोलियो बीटा. फिर फॉर्मूला अप्लाई करें. आई एम गिविंग यू द आंसर फॉर दिस प्रॉब्लम, यू कैन कंपेयर इट. सो दिस इज प्रॉब्लम नंबर 18. इट इज 18th प्रॉब्लम. Beta of the portfolio you will get 1.0725 and return on the portfolio, expected return of portfolio 14.5075. This is the answer you will get if you solve the problem, this problem number 18, exactly same way as problem number 17. Now we'll come to problem number 19. 19th problem. If RF is equal to 9%, risk-free rate is 9%, RM is 15%. The expected returns and beta are given below for three stocks. Teen stock ka alag-alag de diya. Stock H, I, J. Expected return 14%, 15%, 20%. Expected beta. Beta of every stock H, I, J. 1.20, 0.75, 1.50. Which stocks are undervalued and overvalued? अब ये तीन स्टॉक दिया, तीनों में से कौन से undervalued है, कौन से overvalued है? ये प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आई रिमाइंड यू द CAPM मॉडल. एक्चुअली CAPM मॉडल इज एन इक्विलिब्रियम मॉडल विच इज यूज्ड टू फाइंड आउट द एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न एंड ऑल्सो वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक. स्टॉक का वैल्यूएशन, क्या स्टॉक अंडरवैल्यूड है या ओवरवैल्यूड है, वन ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ CAPM. तो कैसा यूज करेंगे? वी कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड रेट एज पर CAPM. CAPM का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, RI इज इक्वल टू RF प्लस बीटा इंटू RM माइनस RF. ये फॉर्मूला डाल के जो रिटर्न आता है उसको CAPM रिटर्न बोलते हैं. वो CAPM रिटर्न को कंपेयर करना एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न से, और दोनों को जब कंपेयर करेंगे, कंपैरिजन करेंगे, तब हमको मालूम पड़ जाएगा कि ये स्टॉक मार्केट में ओवर वैल्यूड चल रहा है या अंडर वैल्यूड चल रहा है. दैट इज द एप्लीकेशन ऑफ CAPM, रेट ऑफ रिटर्न, एक्सपेक्टेड रेट ऑफ. वही चीज ये प्रॉब्लम में करना है, एक एक स्टॉक का CAPM रिटर्न मालूम करना और उसको कंपेयर करना CAPM रिटर्न विद द एक्सपेक्टेड रिटर्न विच इज गिवन इन द प्रॉब्लम. एच का एक्सपेक्टेड रिटर्न 14% है, H का एक्सपेक्टेड रिटर्न 14% है. हम CAPM रिटर्न कैलकुलेट करेंगे, फिर वो दोनों को CAPM रिटर्न को और 14 को कंपेयर करेंगे, कंपेयर करके डिसीजन लेंगे कि ये H स्टॉक मार्केट में कैसा चल रहा है, ओवर वैल्यूड चल रहा है या अंडर वैल्यूड चल रहा है. अगर अंडर वैल्यूड चल रहा तो इट्स अ टाइम टू परचेस. देन अगर ओवर वैल्यूड चल रहा तो इट इज द टाइम टू सेल. तो परचेजिंग या सेलिंग मालूम करने के लिए वी अप्लाई CAPM मॉडल, राइट? चलिए विल स्टार्ट द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम नंबर 19. We determine the required rate of return for each stock as per CAPM. So CAPM formula, RI is equal to RF plus beta I into RM minus RF. This is the CAPM return. Now H, I, J. तो 9 प्लस 1.20 इनटू 15 माइनस 9. प्रॉब्लम में इंफॉर्मेशन दे दिया, रिस्क फ्री रेट 9% है प्लस बीटा वैल्यू 0.75 इनटू 15 माइनस 9. हियर 1.5 बीटा वैल्यू, 15 माइनस 9 16.2%
13.5% and 18%. If CAPM return is more than expected return, the stock is overvalued. If CAPM return is less than it is undervalued. If CAPM return is equal to expected return, it is fairly valued. These are the relationship you have to remember. तो कैसा मालूम करेंगे कि मार्केट में ओवरवैल्यूड चल रहा है या अंडरवैल्यूड चल रहा है, दोनों को कंपैरिजन करना. CAPM रिटर्न, फर्स्ट वी अप्लाई द फॉर्मूला फॉर CAPM. RI इज इक्वल टू RF, प्रॉब्लम में रिस्क फ्री रेट दे दिया, बीटा वैल्यू तीनों का अलग अलग दिया, H का 1.2 है, I का 0.75, J का 1.5. मार्केट रिटर्न प्रॉब्लम में दे दिया 15%, रिस्क फ्री रेट 9%. सब्स्टिट्यूट कर दो तो H का CAPM रिटर्न 16.2, I का CAPM return 13.5, J का CAPM return 18. अब रूल क्या अप्लाई करेंगे? If CAPM return is greater than expected return, the stock is overvalued. अगर CAPM return ज्यादा है expected return से, तो इसका मतलब मार्केट में overvalued है स्टॉक. अगर CAPM return less than expected return है, तो मार्केट में it is undervalued. और CAPM रिटर्न और एक्सपेक्टेड रिटर्न दोनों बराबर है, तो इसका मतलब फेयरली वैल्यूड. ये रूल्स अप्लाई करके हमको अब डिसाइड करना है. नाउ वी विल मेक अ टेबल टू फाइंड वेदर इट इज ओवरवैल्यूड अंडरवैल्यूड. स्टॉक देन CAPM रिटर्न एक्सपेक्टेड रिटर्न then last column over or undervalued. The stocks are H, I, J. Three stocks are there. Now, what are the CAPM return for H, I, J? 16.2%. 13.5% and 18%. And expected returns are given in the problem.